ओनली सीधे मुंह से वाला। मेरा नाम आर्यन है और सुबह हो चुकी है। मैं और अनिल खेत में घूमने आए थे। साइड में अपना खेत है, तो अभी हम लोग जा रहे हैं गांव में। विकास भाई का आलू खोद रहे हैं, तेरा प्रिंस भाई यानी, और ये राम है। स्पीकर उठा के आ रहा है, विकास से करते मन नहीं रहा। आज मस्ती होगी गाइस, बोलो मस्ती। गाइस आज हमें थोड़ा काम भी करना है। आज एक कुत्ता मर गया है यहाँ सिर्फ गवर्नमेंट स्कूल के पास, तो हम उसको उठा के गाड़ेंगे। तो अभी हम लोग थोड़ा आराम करेंगे क्योंकि खेत में गए थे। उसके बाद कपड़े धोने में मैं कपड़े धोऊंगा, उसके बाद ही हम लोग जाएंगे वहाँ, क्योंकि गाइस थक भी चुके हैं ना, खेत का भी काम हो जाता है, आप लोग समझ ही सकते हो। बाकी फुल मस्ती आज होने वाली है। तो अभी हम लोग जा रहे हैं घर पे। घर पे जाने के बाद मेरी दादी तो गाली देगी, क्योंकि मेरे को पता है वो गाली देती है बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये सब उसको पसंद ही नहीं है। ये लोग आके बैठते हैं तो भी यार पापा से चुगली करती है भाई, हर एक बात चुगली करती है। अभी हमने परसों एक मटके वाला वीडियो बनाया था ना, उसकी भी यार उन्होंने पापा से चुगली करी है। तो हम क्या ही कर सकते हैं। तो अभी हम चलते हैं घर, मिलते हैं आपसे थोड़ी देर के बाद। बाहुबली सोल्जर महेंद्र बाहुबली यानी मैं। गाइस ओनली सीधे मुंह से वाला मूसा जट SMW। गाइस तो अभी मैं कपड़ा धो रहा हूँ। कपड़ा धोने के बाद हम लोग जाएंगे व्लॉग शूट करने के लिए। आधे घंटे लगेंगे, वो दो फेंक दिए हैं, बाकी बाल्टी में तौलिया वगैरह हैं, उसको भी जाना है। हम लोग निकल चुके हैं कुत्ते को दफनाने के लिए। सामने ये रहा स्कूल, वहाँ उस साइड गली गई है, वहाँ पर वो पड़ा है। तो अभी हम लोग ले जाएंगे। हम लोग ये सब काम करते हैं ना, पता है गाइस, गाँव वाले ना हमारी बुराई करते हैं, चुगली करेंगे इधर से उधर। कल रात में 9:30 बजे करीब खाना वाना खा के मैं और मेरे भैया टहलने गए थे गाँव के उस दूसरी साइड। तो वहाँ पर 3 लोग हैं ना हमारी बुराई कर रहे थे, घूमते हैं ये वो है। पर गाइस उन्हें क्या पता यार, हम सही काम कर रहे हैं, कोई गलत काम थोड़ी ना करना, किसी का नुकसान करते हैं ना कुछ करते हैं। कल हमने ये अम्बेडकर साहब की मूर्ति की सफाई करी थी, आज हमें कुत्ता मिले, हम कुत्ते की सफाई करेंगे। तो गाइस ये सब काम खराब थोड़ी ना है। अभी उन्हें क्या पता, अभी हम मेहनत कर रहे हैं, किसी दिन हम सफल होंगे तो वही लोग देख के फिर चलेंगे कि देखो ये सफल हो गए ये वो है, फिर ताने भी मारेंगे अपने लड़कों को। ये सब गलत है गाइस। मैंने आज पापा को भी बताया था, बात हुई मेरी उनसे, तो भी बता रहे थे गाँव का माहौल बहुत ख़राब है, अपना संभल के रहो। बाकी जो काम कर रहे हो अच्छा कर रहे हो, पापा भी सपोर्ट कर रहे हैं मेरे। तो गाइस आप लोग भी सपोर्ट करो, मेरी फैमिली भी सपोर्ट कर रही है, बाकी मेरे ग्रुप के बंदे भी मेरे को सपोर्ट कर रहे हैं। तो ये है स्कूल, अभी हम लोग आने वाला है लोकेशन, तो अभी हम लोग जा रहे हैं। बाकी वहाँ दुकान पे भी कुछ लोग चाचा वगैरह बैठे हैं, वो भी हमें देख रहे हैं कि हम क्या करेंगे। मैं शूटिंग कर रहा हूँ ना आज से, तो काफ़ी ध्यान से देख रहे हैं कि वो लोग कर के आ रहे हैं। देखो मैं दिखाता हूँ, वो बैठे तो देख रहे हैं ना हमको क्या करें क्या नहीं। तो अभी हम लोग जा रहे हैं। मैं गाइस बंद करता हूँ कैमरा, ये लिया नमक, बाकी ये रहा पड़ा कुत्ता। ये देखो गाइस यहाँ पर बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, तो इनको भी दिक्कत हो रही है। एक दो बच्चे मिले तो उनसे पूछ रहे थे भाई क्या है क्या नहीं, तो बोले यार बहुत ज़्यादा स्मेल आ रही है। बाकी ये पड़ा कुत्ता, इसको ही दफनाना है। ये रहा स्कूल, उधर से भी गाइस स्मेल बहुत आ रही है। आनंद को देखो, बाकी किसी की भी देख लो। नाक बंद किया मैं तो बोल रहा हूँ, इसलिए मैं नहीं बंद कर पा रहा। बाकी ठीक है गाइस, इसको दफनाते हैं। अपना गड्ढा खुद चुका है, सनी भाई मट्टी निकाल रहा है। फाइनली गाइस तो साथ ज्यादा निकालता है। ऐसे यार सीधे हो तू ऊपर में डाल दिया थोड़ा, पकड़ो डाल के। आओ देखो अब इन तलक ना किए दाव के यार लकी भाई चप्पल उतार दे।
थई लसिया जब ना उठी आइले तो तू में पागल है चप्पल पहन के थोड़ा ना करा गाइस हमने उसको गाड़ दिया है। डाला डाला इसको हमने वो दफना दिया है। गाइस इतना ज़्यादा वो सड़ गया था ना, उसको उठाते वक्त इतनी ज़्यादा स्मेल आ रही थी, मेरे ग्रुप के बंदे तो उठा ही नहीं पा रहे थे। मैंने उठा, इतनी स्मेल थी मेरे को उल्टी आ जाती अगर मैं वहाँ से नहीं हटता। मेरा सिर घूमने लगा था जब उसको उठाने लगा, तो मुश्किल से मैंने उठाया। कीड़े पड़ गए थे गाइस उसमें, आधा ज़्यादा वो तो गल गया था। तो स्कूल के बच्चे भी परेशान हो रहे थे जब हम लोग उसको उठा रहे थे ना, स्कूल के बच्चे भी देख रहे थे आके आके ये लोग उठा रहे हैं। बाकी बच्चे बोले ठीक करा भैया आपने उठा दिया, बहुत ज़्यादा स्मेल हो रही थी। तो अभी हमने उसको दफना दिया है। अब हम लोग जाएंगे घर पे, नहाए वहाएंगे, नहीं तो एक काम होगा, गांव में से लकड़ी लानी है, उसको भी हम लेके आएंगे, उसके बाद ही नहाएंगे। नहीं तो हम अभी जाके तुरंत नहा लेंगे, क्योंकि किसी को शरीर को जब गाड़ते हैं या जलाते हैं तो वहाँ से आने के बाद घर पे नहाते हैं, उसी के बाद घर के अंदर एंट्री करते हैं। तो अभी हम लोग जा रहे हैं। सारे नहीं, मतलब जो उसको हाथ लगाता है, जो जिसकी डेथ होती है, जो हाथ लगाता है वही सिर्फ नहा सकता है, बाकी नहीं नहाए तो भी चलता है। मैं तो मेन था इसमें, बाकी प्रिंस भाई था, तो हम दोनों को तो नहाना ही पड़ेगा। हम लोग आ चुके हैं लोकेशन पे। हमें ये सारी लकड़ी ढूंढनी है, देख लो यहाँ से लेके वहाँ तक। मेरे ताऊ ने भी गजब काम कर रखा है भाई, ये कितना मुश्किल है यार, इसको क्या ही बताएं। इसमें 1-1.5 घंटा आराम से लग जाएगा, उनको नहाना भी था। ठीक है चलो करते हैं काम। ये रहा, बाकी स्पॉट पे दादी आ चुकी हैं। ढूंढना है और है लकड़ी वहाँ पर, देखो आप लोग। और देखो अभी हम लोग तोड़ रहे हैं बैर। ये तो अपना ही पेड़ है, यहाँ पर कोई नहीं बोलेगा। ये बाकी हो रही लकड़ी जहाँ से का सारा है। भाई हो देखा भाई वो रहा देखो, ऊपर बड़ी वाली है। और इसको देखो पूरे कपड़े ऊपर पानी डाल लिया इसने, गर्मी लग रही है। अबे वो देखा, अबे हाँ वो देखा है। हाँ देख, अबे उसी पे मारना, उसी पे। हाँ देख बस गिर गया, गिर गया। दे बोलू है, दिखाइए। बोला दे। ये देखो गाइस, मैं नहा चुका हूँ गाइस। तो नहाने वाने के बाद हम लोग डांस कर रहे थे, लाइट कट गई तो स्पीकर बंद हो गया। अब ताई ने बोला है, ताऊ जी के पैंट का चैन लगवाया, तो मैं और रनी और प्रिंस हम लोग जा रहे हैं मार्केट चैन लगवाने। और मेरा भी लोअर फट गया था ब्राउन वाला, तो उसको भी हम सिलवाएंगे, और इसमें भी थोड़ा काम है वो भी करवाएंगे। तो ठीक है गाइस, चलते हैं मार्केट में। तो गाइस आज का था मेरा ये नॉर्मल सा दिन, जो कि मैंने आपको इस व्लॉग में दिखा दिया है। तो आपको मेरा ये व्लॉग अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना। बाकी गाइस आप लोग सब्सक्राइब करो, आपके एक सब्सक्राइब से मेरी काफ़ी हेल्प होगी और मेरी टीम की भी हेल्प होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए नमस्कार गाइस।